I'll share the screen. Today's topic is blood and its composition. है ना? Good morning, ma'am. Good morning, beta. Good morning, all of you. Now I'll mute you all. No talking, no conversation on this group. Okay? Last 10 minutes will be given to you. If you have any questions, you can ask in those 10 minutes. Now, what is blood? Because you have taken diploma course and you have to do blood test and you should know what is blood. आपको blood test करना है, urine test करना है, you should know the composition of blood also. What is blood? Blood is a connective fluid tissue derived from mesoderm. It is a connective tissue. ठीक है? It is bright red. कौन से कलर का होता है? Bright red color का. Slightly alkaline, pH 7.4 and viscous. Viscous means पतला नहीं होता, थोड़ा गाढ़ा होता है. An average size adult has about 5 liters of blood. Average size कितना है? Near about 5 liters, 6 liters blood ऐसा अपने body में होता है. Composition of the blood. Blood दो part में divided, cellular, non-cellular. Cellular, it's divided into 3 parts again, RBC, WBC and platelets. And non-cellular, plasma. Cellular means which contains cells. RBC means red blood cells. These are red blood cells. This is WBC means WBC, white blood cells. And these are platelets. These are cellular means they have the cell-like structure. That's why they are cellular. And this is non-cellular means no structure, non-cellular. Plasma is non-cellular. And this is RBC cells, WBC cells, and platelets are also cellular structure cells. Now these are the cellular components. RBC, you can see like this. RBC, this is the RBC structure, red blood cells. This is WBC and this is platelets. ठीक है? Can you see the screen easily? Yes, ma'am. Okay. तो RBC, WBC and thrombocyte, these are the cellular components of the blood. Erythrocytes, RBC is called erythrocytes. Erythrocytes, that is RBC. Now, what is RBC? Circular, biconcave, enucleated. ठीक है, means it does not have nucleus and it is circular and biconcave. This is called convex. जो अंदर ऐसे घुसा हुआ था, that is called convex and this is called concave. तो two biconcaves ऐसे जोड़ दोगे तो it is biconcave ऐसे. तो it is circular and it is biconcave. Erythrocytes, ठीक है, 4 to 5 million per cubic mm of the blood in adult. हमारे इसमें 4.5 to 5.5 million तक के RBCs होते हैं blood में. Average lifespan of RBC is 120 days. मतलब एक बार blood बन गया, RBCs बन गए, it will stay in your blood for 120 days. After that, it will denature. It will destroy. It will be destroyed. Formed in the bone marrow. कहाँ बनते हैं RBCs? Bone marrow में. And destroyed in liver and spleen. और कहाँ खत्म हो जाते हैं? Destroyed in liver and spleen में खत्म हो जाते हैं. The RBCs contain respiratory pigment called hemoglobin. Why it is called respiratory pigment? Because it contains oxygen. And oxygen is required for our breathing and exhalation and inhalation. It is a respiratory system. That's why RBC contains respiratory pigment called hemoglobin. That is, heme means iron and globulin means protein. Okay? Functions of the RBC. What are the functions of the RBC? RBCs transport oxygen from lungs to tissue and carbon dioxide from tissues to lungs, because it a whole blood circulation, you know, in our body from heart, it is pumped to the body, whole circulation in each and every vessels, in every veins and arteries and it carries oxygen from lungs to all part of the body, each and every part of the body and each and every tissue of the body. It passes oxygen from lungs and from tissues it carries carbon dioxide to the lungs so that again the blood is purified and again it is transferred in the body, circulated in the body. Now what is leukocyte? Leukocyte, it is colorless, nucleated. Nucleated means it contains nucleus. This is the nucleus inside. And phagocytic in nature, it is phagocytic cells. 5000 to 9000 per cubic mm of blood. It contains, our body contains 5000 to 9000
per cubic mm of blood. It may be 4000 to 11000 also. You may get this reading in different books, little bit one plus minus. Average lifespan of WBC is leukocytes 3 to 4 days. In 3 to 4 days, they are destroyed. Formed in the bone marrow, spleen, lymph node, thymus, and Peyer's patches, and destroyed by phagocytosis in blood, liver, and lymph nodes. ये कहाँ बनते हैं? ये भी बोन मैरो में ही बनते हैं. बोन मैरो मीन्स हड्डी होती है हमारी, जो हड्डियों के अंदर जो स्ट्रक्चर होता है उसमें येलो बोन मैरो होता है और रेड बैंड मोर होता है. तो येलो बोन मैरो जो होता है उसमें ही आरबीसी डब्ल्यूबीसी बनते हैं. ठीक है, तो इट इज फॉर्म्ड इन द बोन मैरो एंड स्प्लीन में भी बनते हैं ये, लिम्फ नोड में भी, थाइमस में, एंड पेयर्स पैच, एंड इट डिस्ट्रॉयड बाय फेगोसाइटोसिस इन द ब्लड, लिवर एंड लिम्फ नोड. फेगोसाइटोसिस आपको इसके पहले हमने जब इम्यूनिटी बताया था तब मैंने आपको बताया था व्हाट इज फेगोसाइटोसिस. फेगोसाइटोसिस मीन्स इफ एनी फॉरेन पार्टिकल्स और फॉरेन ऑर्गेनिजम्स एंटर्स इन आर बॉडी, आर डब्ल्यूबीसी इज अ डिफेंस सिस्टम एंड इट कैप्चर्ड दैट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंड डिस्ट्रॉयड इट, दैट इज कॉल्ड फेगोसाइटोसिस. ठीक है, तो वो फेगोसाइटोसिस और फॉरेन पार्टिकल्स को कुछ को भी वो एनगल्फ कर लेता अपने अंदर. एंड फेगोसाइटोसिस इन द ब्लड, लिवर एंड लिम्फ नोड. Now, what are the types of WBC? RBC तो एक ही टाइप के होते हैं, लेकिन WBC के टाइप्स हैं. WBC has two types of WBCs, granulocytes and agranulocytes. RBC, WBC which contains granules, in that they are called granulocyte, and WBC which does not contain granules, they are called agranulocytes. Granulocytes are again of three types, neutrophils, eosinophils and basophils. And agranulocyte is two types, lymphocyte and monocyte. I will ask questions in the last so that you all see nicely, you all learn nicely. Otherwise, you won't get, you can't answer if you won't listen nicely. ठीक है, आप अच्छे से सुनिए ध्यान से. Two types of WBC, granulocytes and agranulocytes. Granulocytes, neutrophils, eosinophils and basophils. Agranulocyte, lymphocyte and monocyte. Now, what are granulocytes? Granules, it contains granules. ये granules दिख रहे हैं ना आपको, ये से dot, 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 dot. ये डॉट डॉट ग्रैन्यूल्स इसमें होते हैं, इसमें भी डॉट डॉट ग्रैन्यूल्स होते हैं, इसमें भी होते हैं. थ्री ग्रैनुलोसाइट्स हैं, दे आर न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स एंड बेसोफिल्स. ठीक है, न्यूट्रोफिल्स किसे कहते हैं? टेक न्यूट्रल स्टेन, इसलिए उसका नाम क्या है? न्यूट्रोफिल्स, बिकॉज जब स्टेन करते हैं तो वो न्यूट्रोफिल न्यूट्रोफिल्स न्यूट्रल स्टेन लेता है, एब्जॉर्ब करता है, इसलिए उसका नाम क्या है? न्यूट्रोफिल्स. And it is 3 to 5 lobed. 3 to 5 lobed मतलब ये जो अंदर न्यूक्लियस है ये 3 से 5 लोब वाला होता है. 1, 2, 3, 4 दिख रहे हैं आपको, तो किसमें 2, 3, 4, 5 ऐसे होते हैं. And it is phagocytic in function. और इसका नेचर क्या है? Phagocytosis. Engulf करना organisms को. कोई foreign particles अगर अंदर आ जाता है, कुछ भी अपने body में वो होता है, तो it engulfs the phagocytic, उसका नेचर है. And eosinophils take acidic stain. ये acidic stain होता है, reddish होता है, इसका न्यूट्रल स्टेन है. एंड इट इज बायलोब्ड न्यूक्लियस. एंटी हिस्टामाइन, एंटी हिस्टामाइन प्रॉपर्टीज की. एंटी हिस्टामाइन प्रॉपर्टी मतलब एंटी एलर्जिक सेल्स. एंटी एलर्जिक सेल्स मतलब एंटी एलर्जी, अगर आपके बॉडी में कभी एलर्जी हो जाती है तो डॉक्टर आपको कहते हैं ना TLC DLC कराइए और इओसिनोफिल कराइए. अगर इओसिनोफिलिया मतलब इओसिनोफिल सेल्स बढ़ जाते हैं तो डॉक्टर्स कहते हैं आपको एलर्जी है, कुछ आपको ब्लड में आपके एलर्जी सेल्स बढ़ गए, मतलब इओसिनोफिल्स अगर बढ़ जाते हैं इट इज कॉल्ड इओसिनोफिलिया. इट मीन्स एंटी हिस्टामाइन सेल्स, इसकी जो प्रॉपर्टी है एंटी एलर्जिक है, हमें बचाता है किसी भी एलर्जी से. तो टेक्स एसिडिक स्टेन, बायलोब इसका न्यूक्लियस होता है, इट इज बायलोब. दो लोब दिख रहे हैं ना, बाय मीन्स टू एंड लोब मतलब लोब बड़े बड़े ऐसे लोब होते हैं, टू लोब. एंड इट इज एंटाहिस्टामाइन. ठीक है, प्रॉपर्टी. बेसोफिल्स टेक्स बेसिक स्टेन, इसलिए इसका नाम क्या है? बेसोफिल्स, बिकॉज इट टेक्स बेसिक स्टेन, एब्जॉर्ब बेसिक स्टेन. व्हेन वी स्टेन इट टेक्स बेसिक स्टेन्स. ट्विस्टेड न्यूक्लियस, इट ऑल्सो एट किडनी शेप बायलोब न्यूक्लियस, इसका भी वैसे होता है किडनी शेप न्यूक्लियस होता है. Releases heparin and histamine. इसका काम क्या है? Heparin जो हमारा natural anticoagulant हमारी body में होता है वो इसको release करता है basophil, और हमारी body में अगर ये heparin कम हो जाता है तो blood पतला होने लग जाता है, blood clot होने लग जाता है. तो ये blood को बराबर flow करने के लिए एक सा उसको anticoagulant हमारे body में जो है वो heparin नाम का वो release करता है, basophil जो release करता है इसे. basophil का function क्या है? To release heparin and histamine. ये भी histamine release करता है anti-allergic. समझ में आ गया? ग्रैनुलोसाइट्स, आगे बढ़ते हैं. ए ग्रैनुलोसाइट्स, व्हाट आर ए ग्रैनुलोसाइट्स? ए ग्रैनुलोसाइट्स जिसमें ग्रैन्यूल्स नहीं होते हैं, इसमें जो ये इसका साइटोप्लाज्म इसमें ग्रैन्यूल्स नहीं होते हैं. ओनली ये टू टाइप्स ऑफ ग्रैनुलोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स एंड मोनोसाइट्स.
लिम्फोसाइट लार्ज राउंड न्यूक्लियस दे प्रोड्यूसेस एंटीबॉडीज, ये एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं लिम्फोसाइट्स एंड इट हैज लार्ज राउंड न्यूक्लियस, बड़ा न्यूक्लियस इसका, देखिए आप बड़ा न्यूक्लियस है ठीक है, एंड दे प्रोड्यूसेस एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं लिम्फोसाइट्स एंड मोनोसाइट्स न्यूक्लियस इज लार्ज किडनी शेप, इसका न्यूक्लियस भी किडनी शेप है, दे आर फेगोसाइटिक इन नेचर, मोनोसाइट्स आर ऑल्सो फेगोसाइटिक इन नेचर, न्यूक्लियस इसका बड़ा है किडनी शेप है. Now thrombocytes. What are thrombocytes? Thrombocytes a nucleotide round to polygonal and biconcave convex. ये जो आप छोटे छोटे से दिख रहे हैं ना आप लोग, इनको platelets भी कहते हैं. Thrombocytes are also called platelets. जब platelets कम हो जाते हैं, कोई बुखार डेंगू वगैरह होता है तो उसमें platelets वगैरह कम हो जाते हैं, तो platelets are responsible for clotting purpose. Clotting हमारे blood में जब कहीं मार लग जाती है, चोट लग जाती है तो वहाँ पर clot बन जाता है ना, नहीं तो blood बहता ही रहेगा, फिर डॉक्टर बोलते हम कुछ नहीं कर सकते blood ज़्यादा बह गया, तो इसलिए क्लॉटिंग के लिए थ्रोम्बोसाइट्स आर इम्पॉर्टेंट क्लॉटिंग पर्पस के लिए ठीक है. एंड इट इज ए न्यूक्लियेटेड, उसमें न्यूक्लियस नहीं है, राउंड टू पॉलीगोनल एंड बायकॉन्वेक्स, ये बायकॉन्वेक्स है और पॉलीगोनल है, एंड 2.5 to 4.5 लैक्स पर क्यूबिक एमएम ऑफ द ब्लड, इसका जो नॉर्मल है 2.5 लैक्स से 4.5 लैक्स हमारे बॉडी में होने चाहिए. एवरेज लाइफ स्पैन ऑफ इट इज 5 to 10 days, एक बार बनते हैं तो 5 to 10 days तक ही हमारी बॉडी में रहते हैं, उसके बाद में अपने आप डिस्ट्रॉय हो जाते हैं. नाउ व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ इट, एग्रीगेट एट द साइट ऑफ इंजरी एंड फॉर्म द प्लेटलेट प्लग, जो भी हमारे कहीं मार लगती है, कहीं चोट लगती है, कहीं कट जाता है तो वहाँ ब्लीडिंग जैसे स्टार्ट होती है तो वहाँ प्लग फॉर्मेशन हो जाता है, वहाँ क्लॉट फॉर्मेशन हो जाता है और ब्लीडिंग रुक जाती है. तो प्लेटलेट का मेन काम है थ्रोम्बोसाइट का, उसमें प्लग बनाना, एंटीकॉक यहाँ पे फॉर्मेशन कर देना फाइब्रिनोजन का, फाइब्रिन्स का, थ्रेड का. रिलीज थ्रोम्बोप्लास्टिन विच हेल्प इन द क्लॉटिंग ऑफ द ब्लड, ये क्लॉटिंग ऑफ द ब्लड में हेल्प करता है कौन, थ्रोम्बोसाइट्स. नॉन सेलुलर कॉम्पोनेंट्स, वॉट आर द नॉन सेलुलर कॉम्पोनेंट, दैट इज प्लाज्मा. अभी तक के हमने क्या पढ़ा था, सेलुलर कॉम्पोनेंट्स के बारे में. सेलुलर कॉम्पोनेंट्स में कौन से पढ़ लिया हमने, आरबीसी एंड डब्ल्यूबीसी. आरबीसी तो सिंगल ही होता है, आरबीसी का कोई वो नहीं है, और डब्ल्यूबीसी टू टाइप्स के पढ़े थे अभी हमने, ए ग्रैनुलोसाइट्स और ग्रैनुलोसाइट्स. ग्रैनुलोसाइट्स में हमने तीन तरह के डब्ल्यूबीसी पढ़े, न्यूट्रोफिल, इयोसिनोफिल एंड बेसोफिल, और ए ग्रैनुलोसाइट्स में दो पढ़े अपन ने, लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट ठीक है. अब हम चलते हैं आगे, नॉन सेलुलर कंपोनेंट दैट इज प्लाज्मा. नॉन सेलुलर कंपोनेंट्स क्या है हमारे, प्लाज्मा. प्लाज्मा हमारी बॉडी में होता है स्ट्रॉ कलर्ड, स्लाइटली अल्कलाइन एंड विस्कस फ्लूइड, 93% वाटर अलॉन्ग विद अदर सेल्यूट, 7% प्रोटीन इसमें होता है और 93% इसमें पानी होता है. प्लाज्मा प्रोटीन्स आर एल्ब्यूमिन, ग्लोबुलिन, फाइब्रिनोजन एंड प्रोथ्रोम्बिन. ऑल सेलुलर कंपोनेंट्स आर सस्पेंडेड इन प्लाज्मा. आप जब ब्लड, इसका फंक्शन क्या है ब्लड का, इट मेंटेन्स द विस्कोसिटी ऑफ द ब्लड, ट्रांसपोर्ट डिजॉल्व ऑक्सीजन. ये क्या करता है, इसका विस्कोसिटी ऑफ द ब्लड मतलब ब्लड को बराबर फ्लो होने में और उसका जो थिकनेस है वो मेंटेन करने में ये काम में आता है ब्लड के लिए. और हम जब एक टेस्ट ट्यूब आप ले लीजिए और उसमें आप उसको ब्लड निकाला आपने, इसमें से वेनस ब्लड निकाल के हमने 2 ml निकाला, आप रख दीजिए उसको घंटा आधे घंटे के लिए, तो उसमें क्या होता है क्लॉटिंग नीचे हो जाती है और ऊपर प्लाज्मा सेपरेट हो जाता है ठीक है, ऊपर सीरम सेपरेट हो जाता है सॉरी. और आप जब होल ब्लड लेते हैं एंटीकोगुलेंट वाला, उसको सेंट्रीफ्यूज करते हैं तो उसमें नीचे क्लॉट ब्लड बैठ जाता है, एरिथ्रोसाइट्स नीचे सेटल हो जाते हैं और ऊपर प्लाज्मा रह जाता है. तो दैट इज प्लाज्मा, इट इज स्ट्रॉ कलर्ड, स्लाइटली अल्कलाइन एंड विस्कस फ्लूइड ठीक है. इट इज 93% वाटर अलॉन्ग विद अदर सल्यूट, 7% प्रोटीन्स उसके अंदर होते हैं. हमारे बॉडी में प्रोटीन्स हैं जो आवश्यकता पड़ती है हमारी बॉडी को वेयर एंड टेयर की. वेयर एंड टेयर मतलब कहीं मार लग जाती, कट जाता, उसको हीलिंग करने के लिए प्रोटीन्स आर रिक्वायर्ड. और प्लाज्मा प्रोटीन्स में एल्ब्यूमिन, ग्लोबुलिन, फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन ये रहता है. ऑल सेलुलर प्रोटीन्स आर सस्पेंडेड इन प्लाज्मा. फंक्शंस, इट मेंटेन्स द विस्कोसिटी ऑफ द ब्लड, ट्रांसपोर्ट डिजॉल्व ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है एक जगह से, एक प्लेस से दूसरी प्लेस में. व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ द ब्लड, फंक्शंस ऑफ द ब्लड में ट्रांसपोर्टेशन, रेगुलेशन एंड प्रोटेक्शन.
ट्रांसपोर्टेशन मतलब पूरे ब्लड में सर्कुलेशन होता है, हार्ट से लेके ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द बॉडी, हमारा ऊपर से लेके नीचे तक के टोज, फ्रॉम हेड टू टोज पूरा ब्लड सर्कुलेशन होता है, सारे पार्ट्स ऑफ द बॉडी, सारे ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी, ईच एंड एवरी टिश्यू ऑफ द बॉडी रिसीव ब्लड, एंड इट इज द फंक्शन ऑफ ब्लड टू ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन टू ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द बॉडी, ठीक है। एंड रेगुलेशन, आपका बॉडी टेम्परेचर जो मेंटेन होता है, इट इज रेगुलेटेड बाय ब्लड। एंड प्रोटेक्शन, और प्रोटेक्ट भी करता है आपकी बॉडी को काफ़ी सारी बीमारियों से, डिफेंस सिस्टम इसका ही होता है, इसमें WBC होता है, डिफेंस सिस्टम होता है। इसके पहले मैंने आपको इम्यूनिटी में बताया था कि कैसे WBCs हमारे हेल्प करते हैं, हमें डिफेंस सिस्टम, हमारी जो बीमारियों से बचाने की, लड़ने की शक्ति होती है WBC में ही होती है, जो हमें प्रोटेक्ट करता है बीमारियों से। थैंक यू। अब आप बताइए, किसी को कोई क्वेश्चंस हैं तो मैं आपसे शेयरिंग बंद करके। हेलो मैम। हाँ बेटा बोलो। मैम DMLT का मैम सेमेस्टर वाइज एग्जाम होते हैं कि एनुअल वाइज होता है? आपका एनुअल होगा बेटा। एनुअल होगा मैम। हाँ, DMLT वालों का एनुअल एग्जाम होता है, सिर्फ DMLT वालों का सेमेस्टर एग्जाम होता है। आप लोग का एनुअल एग्जाम होगा, एक साल में एक ही बार, लास्ट में होगा आपका अगले साल। ओके मैम। हाँ बोलो बेटा, किसी को कोई क्वेश्चन है? अभी आपको कुछ समझ में आया जो मैंने बताया? यस मैम, प्लेटलेट्स के बारे में नहीं बताया आपने। प्लेटलेट्स बताया ना, एक मिनट फिर से दिखा देती हूँ। देखिए एक बार पूरा रिवीजन दे लो, जो बच्चे लेट आए उन लोग देख लो एक बार। हमने ब्लड अभी पढ़ा था, ब्लड, ब्लड इज अ फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू डिराइव फ्रॉम मेसोडर्म, इट इज ब्राइट रेड, स्लाइटली अल्कलाइन pH एंड विस्कस, एन एवरेज साइज एडल्ट अबाउट 5 liters ऑफ द ब्लड हमारे बॉडी में होता है, ठीक है। और ब्लड के हमने कॉम्पोजिशन ऑफ द ब्लड पढ़ा है, एक सेकेंड, ओह फिर से इधर दे, एक मिनट रुको। ये ब्लड हमने लिया था, ब्लड के हमने कॉम्पोजिशन ऑफ द ब्लड पढ़ लिया, सेलुलर नॉन सेलुलर, RBC WBC प्लेटलेट्स एंड प्लाज्मा, ये मैंने आपको बताया था कंपोनेंट्स ऑफ द ब्लड है, दीज आर द कॉम्पोजिशन ऑफ ब्लड, ये सब चीजें इसमें होती है। ये सेलुलर इसलिए कि सेल्स हैं, RBC WBC प्लेटलेट्स, और ये नॉन सेलुलर प्लाज्मा, जो थ्रोम्बोसाइट लिखा था वो प्लेटलेट्स ही है वो। दिस इज सेलुलर कॉम्पोनेंट्स, RBC WBC एंड प्लेटलेट्स, दिस इज थ्रोम्बोसाइट जो लिखा था ना बच्चे अभी लास्ट में जो बताया, ये देखिए लिखा है प्लेटलेट्स, तो थ्रोम्बोसाइट्स एंड प्लेटलेट्स, इट इज द अदर नेम, इसका WBC है पहला नेम, दूसरा नेम इसको ल्यूकोसाइट बोलते हैं, इसको इरिथ्रोसाइट भी बोलते हैं और RBC बोलते हैं, इसे प्लेटलेट्स भी बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइट भी बोलते हैं, ठीक है। ईच वन हैज टू नेम्स, ओके ठीक है। इरिथ्रोसाइट मैंने बता दिया था आपको, इरिथ्रोसाइट मीन्स RBC, 4.5 million हमारे 4.5 to 5.5 million तक का नॉर्मल लिमिट्स होता है, 120 days एवरेज डेज इसका लाइफ स्पैन होता है, बोन मैरो में बनता है RBC, डिस्ट्रॉय हो जाता है लिवर एंड स्पीन में, है ना। एंड RBC कंटेंस रेस्पिरेटरी पिगमेंट कॉल्ड हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन नहीं होगा दैट इज तो हम लोग वीक हो जाएंगे, हमारे पास एनर्जी नहीं रहेगी, है ना। तो RBC ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन फ्रॉम लंग्स टू टिश्यू एंड कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम टिश्यू टू लंग्स, ठीक है। ल्यूकोसाइट्स आपको बता दिया था, WBC कलरलेस न्यूक्लिएटेड फैगोसाइटोटिक फैगोसाइटिक सेल्स, 5000 to 9000, 4000 to 11000 भी आता है इसका नॉर्मल रेंज में, अलग अलग बुक में थोड़ा डिफरेंट है। एवरेज लाइफ स्पैन 3 to 4 days इसका रहता है, बोन मैरो में बनता है, स्प्लीन लिम्फ नोड थाइमस एंड पियर्स पैचेस डिस्ट्रॉयड बाय फैगोसाइटोसिस इन द ब्लड लिवर एंड लिम्फ नोड्स। टाइप्स इसके WBC के आपको बताया था, ग्रैनुलोसाइट्स, ए ग्रैनुलोसाइट्स, ए ग्रैनुलोसाइट्स में आपको बताया था मैंने न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स एंड बेसोफिल्स, ए ग्रैनुलोसाइट्स में मैंने बताया आपको लिम्फोसाइट्स एंड मोनोसाइट्स, ठीक है। इसके पिक्चर्स, न्यूट्रोफिल्स इट स्टेन द न्यूट्रल स्टेन, 3 to 5 lobed होता है और फैगोसाइटिक फंक्शन होता है। इओसिनोफिल टेक एसिडिक स्टेन, इट इज बायलोब न्यूक्लियस, एंटीहिस्टामाइन प्रॉपर्टीज की होती है। बेसोफिल टेक्स बेसिक स्टेन, इसके नाम के हिसाब से इनके स्टेन्स हैं, एंड ट्विस्टेड न्यूक्लियस इसमें होता है, रिलीज हिपेरिन एंड हिस्टामाइन। फिर लिम्फोसाइट, ए ग्रैनुलोसाइट, टू टाइप्स के आपको बताया, लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट। लिम्फोसाइट लार्ज राउंड न्यूक्लियस, दे प्रोड्यूसेस एंटीबॉडीज, और मोनोसाइट न्यूक्लियस इज लार्ज किडनी शेप्ड, इसमें होता है, दे आर फैगोसाइटिंग नेचर। अब आ गया थ्रोम्बोसाइट, ये था प्लेटलेट्स मैंने आपको बताया था, है ना, भूलिए नहीं, अच्छे से देख लीजिए एक बार और देख लीजिए। ए न्यूक्लिएटेड राउंड टू पॉलीगोनल एंड बायकॉन्वेक्स, कैसे है इसका स्ट्रक्चर प्लेटलेट का, ये एक्चुअली यहाँ लिखा है, ये ऊपर चला गया है, 2.5 to 4.5 lakhs पर क्यूबिक mm ऑफ द ब्लड, इतना होता है प्लेटलेट्स हमारे बॉडी में। एवरेज लाइफ स्पैन प्लेटलेट्स का है 5 to 10 days,
फंक्शन इसका है एग्रीगेट एट साइट ऑफ इंजरी एंड फॉर्म प्लेटलेट प्लग. ये प्लेटलेट्स ही प्लेटलेट प्लग बनाते हैं जहाँ कहीं भी हमें मार लग जाती है, चोट लग जाती है तब. रिलीज थ्रोम्बोप्लास्टिन इन विच हेल्प्स इन क्लॉटिंग ऑफ ब्लड. प्लेटलेट्स हेल्प्स इन द क्लॉटिंग ऑफ ब्लड. जब कहीं भी मार चोट लग जाती है तो उसमें क्लॉट बन जाता है ताकि ब्लड आपका बाहर बहे नहीं एक्स्ट्रा. ऑपरेशन के समय या कहीं एक्सीडेंट के समय या कहीं चोट के समय ज़्यादा ब्लड बह जाता है तो हमारी बॉडी लिथार्जिक हो जाती है. ये नॉन सेलुलर कॉम्पोनेंट प्लाज्मा, इसके बारे में मैंने अलग से एक और पूरा स्लाइड बनाया प्लाज्मा प्रोटीन का, वो मैं आपको नेक्स्ट आपके क्लास में दिखाऊंगी. टुमारो आई विल शो इसके आगे वाला जो प्लाज्मा का पूरा डिटेल मैंने एक अलग से पीपीटी बनाया है. ये स्ट्रॉ कलर्ड प्लाज्मा एंड प्लाज्मा प्रोटीन पूरा डिटेल नेक्स्ट वाली पीपीटी में रहेगा, ठीक है. वो एक साथ पूरा हैवी हो जाता है बच्चे, इसलिए मैं शॉर्ट में आपको बता दिया इसमें. स्ट्रॉ कलर्ड स्लाइटली अल्कलाइन एंड विस्कस फ्लूइड 93% ऑफ द वॉटर अलॉन्ग विद अदर सोल्यूट 7% प्रोटीन इसमें होता है. नॉन सेलुलर कॉम्पोनेंट दैट इज प्लाज्मा के बारे में चल रही मैडम. प्लाज्मा प्रोटीन्स आर एल्ब्यूमिन ग्लोबुलिन फाइब्रिनोजन एंड प्रोथोमिन. इनकी मैंने अलग अलग से स्लाइड्स ली है, पूरी आपको स्लाइड शेयर करूंगी मैं कल. तो प्लाज्मा प्रोटीन्स का पूरा एक पीपीटी अलग से आपका. ऑल सेलुलर कंपोनेंट्स आर सस्पेंडेड इन प्लाज्मा. इट मेंटेन्स द विस्कोसिटी ऑफ द ब्लड ट्रांसपोर्ट डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन. फंक्शंस ऑफ द ब्लड आपको बताया था, ट्रांसपोर्टेशन रेगुलेशन प्रोटेक्शन ऑफ द बॉडी. ट्रांसपोर्टेशन मीन्स पूरे शरीर में वो ट्रांसपोर्ट करते हैं क्या, ऑक्सीजन एंड वॉट एवर फूड यू हैव ईटन, वॉट एवर यू हैव टेकन कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स एसिड्स मिनरल विटामिन जो भी आप खाते हैं, वो खाने का जो रस बनता है जो डाइजेस्टिव लास्ट वो जो होता है वो उसका जो सिक्रीशन होता है वो पूरे बॉडी में ट्रांसपोर्ट भी ब्लड के द्वारा ही होता है, ब्लड के साथ में होता है. रेगुलेशन, थैंक यू. आई हैव अगेन रिपीटेड. अभी किसी को कोई प्रॉब्लम है, समझ में आ गया? यस मैम, आप बहुत अच्छे समझाते हैं मैम.